গতকাল সর্বভারতীয় কংগ্রেস কমিটি মনোনীত বিভিন্ন রাজ্যের যারা স্ক্রিনিং কমিটির জন্য দায়িত্বপ্রাপ্ত আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের স্ক্রিনিং কমিটির চেয়ারম্যান রানা কেপি সিংজি এবং দুজন সদস্য দায়িত্ব নিয়ে রাজ্যের সর্বস্তরের নেতা কর্মীদের কাছে দেওয়া আহ্বান পক্ষ থেকে রাখা হয়েছিল, সেই মোতাবেক সন্ধ্যে ৫টা থেকে রাত ৯টা এবং আজ সকাল ৯টা থেকে ১০টা অবধি ওনারা প্রদেশ কংগ্রেস কার্যালয়ে অবস্থান করে সকলের সঙ্গে মিলিত হয়েছে, তাদের কথা শুনেছে, বিভিন্ন আমাদের এই রাজ্যের দুটি লোকসভা আসনে প্রার্থী চয়নের ক্ষেত্রে মতামত গ্রহণ করেছে। আজকে তারা রাজ্য ত্যাগ করে রংপুরের উদ্দেশ্যে চলে গেছে। এই সময়কালের মধ্যে রাজ্যের বর্তমান অবস্থা সংগঠনের বিভিন্ন দিক নিয়ে তারা আমাদের মার্গদর্শন করেছে এবং আগামী দিন ইন্ডিয়ার জোটকে শক্তিশালী করে এই রাজ্যে আসন্ন দুটি লোকসভা নির্বাচনে এই রাজ্যের দুটি আসনে একটা ঐক্যবদ্ধ লড়াই করতে পারি, আমাদের এই দুটি আসনে বিজেপিকে হারিয়ে জয়লাভ করার জন্য পদক্ষেপ গ্রহণ করা সেই সম্পর্কিত বিষয়ে তারা আমাদের পরামর্শ দিয়েছে। সর্বভারতীয় কংগ্রেস কমিটির যিনি ইনচার্জ আমাদের রাজ্যে গিরিশ চন্দ্রমুখী উনি গোয়াতে আছেন, স্ক্রিনিং কমিটির সঙ্গে ওনার যোগাযোগ সময় ছিল এবং আমাদের সেক্রেটারি ইনচার্জ জয়িতা ব্যানার্জি এই স্ক্রিনিং কমিটির সদস্যদের সাথে উনি এই রাজ্যের লোকসভা প্রার্থী চলেন, ওনার গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্ব উনি পালন করেছেন। আমরা অত্যন্ত আনন্দিত, সর্বভারতীয় ক্ষেত্রে এই স্ক্রিনিং কমিটি আগে দিল্লিতে বসে রাজ্যের প্রধান এবং পরিষদীয় দলনেতা বা মুখ্যমন্ত্রী ডেকে নিয়ে সেখানে যে কাজটি সম্পন্ন করতেন, সর্বভারতীয় সভাপতি নাম নির্দেশে এখন রাজ্যে রাজ্যে এসে সব স্তরের নেতা কর্মীদের সঙ্গে মিলিত হয়ে এই প্রার্থী চয়নের যে বিষয়টি এতে কংগ্রেস কর্মীদের পক্ষে কিছু সংবাদপত্রে বেরোচ্ছে যে রাহুলজি ৫০% সংরক্ষণ তুলে দিতে চাইছে, যেমন তৈরি হতে পারে। আমরা এই বিষয়টা আরো পরিষ্কার করে বলতে চাই, রাহুলজি ভারতীয় ন্যায় যাত্রাতে যে বক্তব্যটা রেখেছেন
বিষয়টা হলো যার বর্ণনা এটা কংগ্রেসের একটা প্রতিশ্রুতি কংগ্রেস ক্ষমতাসীন হবে এই যার জনগণনা এটা কমপ্লিট করবে এবং সেই পাঁচ সেন্সার বেসিস যে জাতির সংরক্ষণ যতটা প্রয়োজন বর্তমানে 50% এটা সেলিং হচ্ছে এবার জনগণনার মাধ্যমে বিভিন্ন জাতিগোষ্ঠী আদিবাসী দলিত পশ্চাৎপদ এই জাতিগোষ্ঠীর মানুষের জন্য তার জনসংখ্যার ভিত্তিতে যে সংরক্ষণের প্রয়োজন যতটা পার্সেন্টে সংরক্ষণ প্রয়োজন সেটাকে উনি প্রতিশ্রুতি আকারে ভারতবর্ষের জনগণের কাছে রেখেছেন যে এর 50% সিলিংয়ের মধ্যে এটা সীমাবদ্ধ থাকবে না এটা প্রয়োজনে বর্ধিত হবে ভারতবর্ষের কয়েকটা রাজ্যে আমরা দেখেছি যে 50% সিলিংয়ের উপরে সেখানে এই জাতিগোষ্ঠী সংরক্ষণ সেখানে করা হয়েছে সারা দেশব্যাপী এটা প্রচলন করার জন্য প্রয়োজনে 50% উপরে এটা আইন করে এই সংরক্ষণ প্রয়োগ করা হবে এটাই ছিল রাহুল গান্ধীর বক্তব্য এবং এই বক্তব্যটা এটা খুব পরিষ্কার যে জনসংখ্যার শতাংশ হিসাবে উঠে আসবে সেই শতাংশ নিরূপণ করে এটা 50% বেশি যখন এই জনগণনার ফলশ্রুতিতে বেরিয়ে আসবে তখন সেখানে সেটাকে সংরক্ষিত করা হবে ওই 50% যে সিলিং এই সিলিংটা উনি রাখবেন না এটাই হলো ওনার মূল বক্তব্যের প্রতিমান এটাই আপনাদের মাধ্যমে আমরা এই রাজ্যের মানুষের কাছে একটা হয়েছে রাঁচিতে কালকে রাহুল গান্ধী বলেছেন যে ইন্ডিয়া অ্যালায়েন্সের সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ বিষয় হিসেবে মমতা ব্যানার্জি কে দিচ্ছে রাজ্য তৃণমূল কংগ্রেস হচ্ছে রাজ্যের দুটো সিট যদি মমতা ব্যানার্জিকে এত গুরুত্ব দেওয়া হয় রাজ্যে যদি মমতা ব্যানার্জির দল একটি সিট খোঁজে কংগ্রেস কি ছাড়বে যেহেতু এদিকে সিপিএম পার্টি আর একটা রয়েছে এবং আমাদের সেক্রেটারি ম্যাডাম পরিষ্কার করে বলেছে যে ইন্ডিয়ার যুগের বিষয়টা সেন্ট্রাল হবে উচ্চ হচ্ছে আমাদের দলের সেখানে আসলে কিভাবে যোগ করে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন আলোচনার যে পর্যায়ে হচ্ছে যে ডেফিনেটলি স্টেট থেকে এটা আমাদের ন্যাশনাল লেভেলেই সেটেলমেন্টের বিষয়টা নির্ভর করছে আমরা বিশ্বাস করি হ্যাঁ সিট শেয়ারিংটা এটা জাতীয় স্তরে নির্ধারিত হবে তবে আমাদের রাজ্যে আমরা কংগ্রেস দলের পক্ষ থেকে সর্বতভাবে বিজেপিকে হারানোর জন্য বিজেপির এই নির্বাচনের পরাজয়কে নিশ্চিত করার জন্য আমরা আমাদের ইন্ডিয়া দলকে শক্তিশালী করার সমস্ত রকমের প্রচেষ্টা আমরা দ্বিতীয় প্রশ্ন হলো প্রদেশ কংগ্রেসের সভাপতি পরিবর্তনের বিদ্যুৎ সিনহাকে অধিকাংশ কংগ্রেসের মিটিংয়ে দেখা যায় দ্বিতীয়ত এক থাকে উনি কৈলাসহরে আছেন বা তিনি ত্রিপুরার আছেন মূল বিষয়টা কি আসলে বিদ্যুৎ বাবু কি কংগ্রেসের মিটিং থেকে সরে যাচ্ছেন বা বিদ্যুৎ বাবুর সঙ্গে যে সম্রাট ছিল এনেছে উনিও পদত্যাগ করলেন দল থেকে বিষয়টা কি আসলে কংগ্রেস আমরা তাদেরকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করি সাথে সাথে এই রাজ্যে নিরপেক্ষ এবং যোগ্যতা সম্পন্ন প্রার্থী নির্বাচনের ক্ষেত্রেও একটা স্বচ্ছতা রেখে কাজ করে ওনারা আন্দোলন করেছেন এবং এখান থেকে ফিরে যাওয়ার পর দিল্লিতে আবার রাজ্যের সমস্ত রিপোর্ট পেশ করে তার উপর ফাইনাল স্ক্রিনিংয়ের মিটিং এটা সম্পন্ন হবে এটা অবনতির জন্য আমাদের আছি আর এই সম্পর্কিত বিষয়গুলো নিয়ে আমাদের মধ্যে আমাদের যে সেক্রেটারি ইনচার্জ মহোদয় আছেন উনি আপনাদের সামনে বক্তব্য তুলে ধরবেন সংগঠনের কাজে
যারা সংগঠনের দায়িত্বপ্রাপ্ত তারা প্রতিনিয়ত কাজ করে যাচ্ছে। একজন বিধায়ক হিসাবে বা প্রাক্তন সভাপতি হিসাবে আমরা ওনার যে শহরে উঠে এটা আমরা নজর পাচ্ছি। অতএব আমাদের মধ্যে কোথাও কোনো ডিফারেন্স ওপিনিয়ন নেই, দলের কাজে কারোর কোনো রকম সহায়তা আমরা সহযোগিতার অভাব অনুভব করি। কংগ্রেস দল অনেক বেশি শক্তি অর্জন করতে সক্ষম হয়েছে, সম্ভবতভাবে आप ये मतलब आशीष जी भी कहे थे कि दिसंबर महीने में प्रियंका गांधी त्रिपुरा में आने वाले हैं, अभी तक आया नहीं। राहुल गांधी भी टच करेंगे भारत जोड़ो न्याय यात्रा में, सभी मतलब नॉर्थ ईस्ट के सभी स्टेटों में टच करके उन्होंने गया, यहाँ तक कि पश्चिम बंगाल में भी गया है। त्रिपुरा को इतना छोटा करके क्यों देखा जा रहा है, एक बार नहीं आ सकते क्या? देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, हर एक चीज का एक प्लान होता है, ठीक है। ये बात नहीं है कि त्रिपुरा के साथ सौतेला व्यवहार किया जा रहा है या फिर त्रिपुरा को छोटा करके जैसे आप बोल रहे हो तो देखा जा रहा है। मैं आपको क्लियरली बता देती हूँ, प्रियंका जी का आने का पूरा प्रोग्राम बन गया था, पर जैसे कि हमारी पूर्व अध्यक्ष सोनिया जी की तबियत सही नहीं थी तो इसलिए प्रियंका जी का टूर डिफर किया गया है। और श्री राहुल जी ने प्रॉमिस किया है कि वो दो दिन त्रिपुरा में देंगे, चाहे वो चुनाव से पहले ही हो। तो राहुल गांधी जी भी आएंगे और प्रियंका जी भी आएंगे और हम त्रिपुरा के लोगों को हताश नहीं होने देंगे, क्योंकि पूरे नॉर्थ ईस्ट में त्रिपुरा ही एकमात्र स्टेट है जहां पे सबसे ज्यादा लड़ाई एकजुट होकर कांग्रेस लड़ती है। तो हमारे जितने भी कार्यकर्ता है उन सबको बोलना चाहती हूँ कि निराश ना होइए, राहुल जी और प्रियंका जी जल्द आए। कब मन को डेट फाइनल हुआ, से पहले तो डेट दिया था मगर आया नहीं। कोई मैंने बोला ना कि सोनिया जी की तबीयत ठीक नहीं थी तो इसलिए वो पोस्टपोन किया गया है, तो मोस्ट प्रोबेबली जो डेट्स होंगे वो अभी अनाउंस जब भी फाइनल होगा वो हम लोग आपको अवगत करा देंगे। इंडिया फिर अलग से स्क्रीनिंग हो रहा है कांग्रेस का जो चुनाव लड़ेगा, तो ये बिना देखिए जब तक फाइनल डिसीजन नहीं होता है, हर एक पार्टी को ये हक है कि वो चयन करे, इंटरनल सिलेक्शन होता ही है, चाहे वो कम्युनिस्ट में हो, चाहे वो बीजेपी में हो, चाहे वो कांग्रेस पार्टी में हो, हर एक पार्टी का एक वर्किंग प्रोसेस होता है। तो इंटरनल सिलेक्शन जो है, हम लोग ये नहीं चाहते कि लास्ट मोमेंट में बोले कि हाँ जी आप लोग ये सीट में कॉन्टेस्ट करोगे तो तुरंत आप प्रत्याशी दे दो, हमें पहले से प्रिपेयर होना चाहिए, पहले से हम लोग एडवांस है, हम लोग जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कंप्लीट करके रखते हैं। कुछ नाम वगैरह आया क्या? कुछ नाम वगैरह आया? बहुत सारे नाम आए, तो अभी सब लिखित में गया है दिल्ली में, तो दिल्ली में शॉर्ट लिस्टिंग होगा, फिर उसकी डॉकेट बनेगी, फिर वो सीसी में जाएगी, उसके बाद ही पता चलेगा कि फाइनल तीन या चार नाम जो शॉर्टलिस्ट हुए हैं उसके बाद ही पता चलेगा। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट मैं सेक्रेटरी इंचार्ज हूँ, हमें भी पता नहीं कि स्क्रीनिंग कमेटी कौन से नाम लिखे गए, क्योंकि जो लोग उनसे मिले हैं सबने अपने अपनी लिखित में अपनी जाहिर की है अपनी इच्छा है। कांग्रेस हमेशा तैयार है और रहेगी, चाहे आप कुछ भी चुनौती हमारे आगे डालिए, हम पीछे हटने वाले नहीं हैं और हम बिल्कुल डट के राहुल जी के साथ हो, हमारे प्रदेश अध्यक्ष के साथ हो, त्रिपुरा के लोगों के साथ हो या फिर पूरे भारतवर्ष के लोगों के साथ हो, हम कंधे से कंधे मिलाकर आगे लड़ाई लड़ेंगे और लोगों के हकों के लिए लड़ेंगे। सो कांग्रेस बिल्कुल नहीं आशीष शाह जी, प्रवीर जी और प्रेस के सभी साथी को बहुत बहुत धन्यवाद आज यहाँ पे उपस्थित होने का लिए। सबसे पहले मैं आप सबको अवगत कराना चाहूंगी कि जैसे हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने आपको ये इन्फॉर्मेशन दी है कि कल हमारे बीच में हमारे स्क्रीनिंग कमेटी के चेयरमैन के पी एस राणा जी और आइवन डिसूजा जी यहाँ पे उपस्थित थे। कल शाम को 5 बजे से 9 बजे तक जितने भी कार्यकर्ता थे या फिर जितने भी लोग थे जिनके आकांक्षाएं थी कि कभी वो लोकसभा के लिए लड़ेंगे, वो लोग सबके साथ उन्होंने मीटिंग करी है और
और जो लोग कल नहीं आ पाए उनके लिए आज सवेरे फिर 9 से 10 बजे टाइमिंग रखा है, और कुछ लोग बेशक आज सवेरे आए और उनसे मिलकर गए हैं। ये पहली बार हुआ है जब पीसीसी के द्वारा एक ओपन सर्कुलर सर्कुलेट किया गया है जहां पे हर एक कार्यकर्ता आकर अपनी मन की बात कर सकते हैं। ऐसे नहीं कि हम सिर्फ अपनी मन की बात करते हैं और दूसरों की मन की बात नहीं सुनते, तो इस बार सबकी मन की बात सुनेंगे। और स्क्रीनिंग कमेटी ने ये निर्णय लिया कि सब लोग अपना जो मन आकांक्षाएं हैं वो लिखित में पेश करेंगे और फिर ये सब रिपोर्ट एक साथ एक डॉकेट बनकर दिल्ली जाएगी। तो ये सब रिपोर्ट्स हमारे जो स्क्रीनिंग चेयरमैन और आईवी डिसूजा जी हैं जो मेंबर हैं उन लोगों ने ये सब डॉक्यूमेंट्स इकट्ठा किया है और वो लिखे गए हैं। इसके बाद कुछ दिन बाद दिल्ली में स्क्रीनिंग कमेटी की फिर मीटिंग होगी, फिर सीईसी बैठेगी, सेंट्रल इलेक्शन कमेटी, फिर उसके बाद फाइनली इंडिया अलायंस के तहत जैसे और किस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे उसके तहत फिर हम कैंडिडेट का नाम अनाउंस करेंगे। और इस बार हमने ये चाहा कि ये पूरा प्रोसेस डेमोक्रेटिक प्रोसेस में हो, हर एक को बोलने का हक मिले। तो यही था हम लोगों का स्क्रीनिंग प्रोसेस का। इसके बारे में आपको अगर कोई प्रश्न पूछना है तो आप पूछ सकते हो। ईवीएम के साथ कोई लड़ाई हो गई क्या सीपीएम के साथ? हाँ जी, सीपीएम के साथ क्या सीपीएम के साथ कुछ अलायंस हो जाए? अलायंस की बात देखिए, सीपीएम जरूर हमारे इंडिया अलायंस में है, हमारे जो शीर्ष नेतृत्व है दिल्ली में वो लोग बात कर रहे हैं। जैसे कि आप सबको पता है हम सब ने असेंबली चुनाव के एक साथ एकजुट होकर लड़े थे, तो आने वाले दिनों में भी शीर्ष नेतृत्व ये आदेश देंगे हमें किस तरीके से आगे बढ़ना है। और मैं आशा करती हूँ कि एकजुट होकर हम बीजेपी के खिलाफ एक सशक्त लड़ाई लड़ सकते हैं और त्रिपुरा के लोगों के हकों के लिए लड़ सकते हैं। गतकल और आज कितने लोग बात किया है उसकी स्क्रीनिंग कमेटी के साथ? स्क्रीनिंग कमेटी के साथ शाम को 5 बजे मीटिंग शुरू हुई थी, तो रात को 8:30-9 बजे तक मीटिंग चली है। तो कुछ लोग ग्रुप्स में थे, कुछ सिंगल थे, कुछ दो दो लोग थे, तो काफी लोग मतलब पूरा पीसीसी भरा हुआ था। तो काफी लोग मैं अंदाजे से मैं आपको बोल सकती हूँ कि करीबन 200 जन तो कल मिले हैं और आज सवेरे करीबन 5 से 10 जन मिले हैं जो लोग नहीं आ पाए। एक और बात से मैं आप सबको अवगत कराना चाहूंगी कि प्रदेश के सब वरिष्ठ नेतागण के साथ भी डिस्कशन किया गया है, चाहे वो प्रदेश अध्यक्ष हो, चाहे वो हमारे सीडब्ल्यूसी मेंबर हो सुदीप रॉय वर्मा, चाहे वो गोपाल रॉय जी को हमारे माननीय विधायक, बिलजीत दास के साथ भी बात हुई है। बिलजीत दास कोयला शहर में है तो वो बोल रहे थे कि आ जाएंगे सवेरे, पर वो आ नहीं पाए, पर फोन पे उनकी वार्तालाप हो चुकी थी हमारे चेयरमैन के साथ। तो सभी वरिष्ठ नेतागणों को साथ में लेकर ये स्क्रीनिंग कमेटी मीटिंग आगे बढ़ा है। मेरा सौभाग्य रहा है कि मैं बिरजीत दा के साथ भी मुझे काम करने का मौका मिला और अभी आशीष दा के साथ भी काम करने का मौका मिला। शायद आप लोग उपस्थित नहीं थे जब गिरीश चौरानक जी आए थे, उनकी फर्स्ट विजिट है यहाँ पे। 30 मीटिंग हुई थी और उसके बाद 2 मीटिंग्स हुई हैं, दोनों मीटिंग में बिरजीत दा उपस्थित थे। और फिर उसके बाद जो भी डिस्कशन हुआ इंचार्ज के साथ बैठ के वो भी उपस्थित थे मीटिंग में, और हर एक कार्यक्रम के बारे में उनको बताया जाता है। पर एक विधायक होने के तहत उनका एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है अपने एरिया के लिए और वो पूरी तरीके से निभा रहे हैं। और जब भी कोई कार्यक्रम होता है कोशिश करते हैं आने के लिए। जैसे मेरी कल जैसे मैं लैंड करी यहाँ पे तो मैंने उनको फोन किया तो उन्होंने बोला वो कोशिश करेंगे, पर वो आ नहीं पाए, इसलिए आज सवेरे भी टाइम रखा गया था, वो पहुँच नहीं पाए, तो फिर उनका वार्तालाप